बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, तमाम बीमारियों परेशानियों से महफूज रखें, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त चिकन पुलाव की रेसिपी लेके हैं, बहुत ही ख़ास इंग्रेडिएंट्स के साथ। वो इसकी खासियत है और इससे चावल बहुत ही ज़बरदस्त अरबिक स्टाइल में हम बनाएंगे। ये देखें जी, एक बड़े लार्ज प्याज को मैंने बारीक बारीक काट लिया है और एक प्याली घी की मैंने इसमें डाल के, तो आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हम हल्का सा ब्राउन करेंगे। जब तक ये ब्राउन होता है तो मैं आपको दूसरी साइड पे चीज़ें दिखा देती हूँ। ये देखें जी, ये मैंने चिकन, एक फुल चिकन है बड़े वाला, उसको काट के इसके पीसीस करके धो के इसको रख दिया। इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और स्पाइसेस में जाएगा, ये देखें जी 4 इसमें हमने डाल दिए, 4 से ज़्यादा भी आप डाल सकते हैं, आलू बुखारा। और ये 1 टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टेबलस्पून ये मिक्स किया हुआ ये वाला सारे वाला ना, 1 टेबलस्पून इसमें है लहसुन पाउडर, 1 टेबलस्पून इसमें है अदरक पाउडर, जिंजर पाउडर, और 1 टेबलस्पून इसमें प्याज का पाउडर है गार्लिक वाला, और ये तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब ही है हमारे पास चिली फ्लेक्स। और दालचीनी के ये 2-3 पीस हैं, एक ये 2-3 बड़ी इलायची हैं, 5 लौंग हैं, और 3 के करीब हमारे पास ये तेज़पात हैं, और ये 1 स्टार है। ये तमाम यानी कि इसमें पाउडर मसाले ये बस ये जाएंगे, और नमक हम अपने टेस्ट के मुताबिक डालेंगे। और ये हाफ से भी कम है इमली की चटनी, इमली को हमने ग्राइंड करके रखा हुआ है, अभी ये भी साथ डालेंगे। देखिए जी, ये मैंने चावल धो के अच्छी तरह भिगो के रख दिए थे, ये तकरीबन 1 किलो से ऊपर हैं। इसको कम से कम 20 मिनट ज़रूर आप भिगो के रखें, बहुत ज़बरदस्त और खिला खिला चावल बनता है। ये देखें जी, इसने अपना कलर चेंज करना शुरू कर दिया है प्याज ने। जैसे ये इसका कलर चेंज होता है ब्राउन, इसको करके डार्क ब्राउन, तो थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि इसका कलर आ जाए। तो फिर हम इसमें चिकन डाल के इसकी भुनाई करेंगे। जी, ये प्याज अल्हम्दुलिल्लाह ब्राउन हो गया, इसमें मैंने हाफ़ कप पानी डाला है क्योंकि इसका ज़रा कलर निकल है। अब इसमें चिकन डालते हैं। चिकन डालने के बाद आंच तेज़ करके हम इसी में इसको भूनेंगे। फिर इसके ऊपर जितने भी वो मसाले हैं पाउडर वाले वो डाल देंगे। देखें जी, इसमें 2 टेबलस्पून मैंने भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अब डाल के अब इसको मिक्स करते हैं। बिस्मिल्लाह। लहसुन अदरक भी इसी में भूनेंगे, और ताकि जो इसकी वो कच्चान है, इसका कच्चापन वो ख़त्म हो जाएगा, और इसमें इसी में हमारा प्याज भी गल जाएगा अच्छी तरह से। अब थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देते हैं ताकि ये पके, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। माशाल्लाह चिकन का कलर चेंज हो गया। अभी जितने भी ये पाउडर मसाले हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये सारे इसमें डाल के अभी मिक्स कर लेते हैं। बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है मसाले डालने के बाद। सेम इसी तरह से आप बनाएं। अभी नमक मैंने नहीं डाला, नमक थोड़ी देर तक डालेंगे। देखें जी, इसी पॉइंट पे हम इसमें ये 2-3 चम्मच हैं टेबल स्पून भर के ये इमली के डालेंगे। इमली का पेस्ट बना लेंगे या बना बनाया मिल जाता है, वो भी डाल सकते हैं आप। माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त लुक आ रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त बन गया है। अभी इसके ऊपर हम ढक्कन दे देंगे ताकि चिकन इसमें अच्छी तरीके से गल जाए। फिर पानी डाल के हम चावल डाल देंगे। माशाल्लाह तकरीबन चिकन हाफ से ज़्यादा पक चुका है। अभी इस टाइम पे हम इसमें नमक डालेंगे, तकरीबन 1.5 टेबल स्पून। उसके बाद आप टेस्ट कर सकते हैं, जब पानी डालें चावल डालें ज़रूर टेस्ट कर लें एंड पे दमों के टाइम से पहले, ताकि अगर कम लगे तो फिर आप डालें। ये तकरीबन माशाल्लाह ये चिकन तकरीबन थोड़ा सा रह गया है गलने में। अभी हम इस टाइम पे चावल डाल देते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। देखें जी, ये मैंने चावल डाल दिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से हाथों से इसको ऊपर नीचे करें, इसको मिक्स कर दें। पानी उतना रखना है जिसमें हमारे चावल अच्छी तरीके से भीग जाएं। देखिए माशाल्लाह, नमक ज़रूर टेस्ट करें। थोड़ा सा पानी हम डालेंगे। पहले मैंने 1 गिलास, जो हमारा एक शीशे वाला गिलास होता है पीने वाला, वो मैंने डाला था इसके अंदर। अभी 1 गिलास इसमें और डाल देंगे ताकि ये ऊपर तक पानी आ जाएगा। तो फिर हमारे खिले खिले और अच्छे से चावल बनेंगे, लंबे वाला चावल बन जाएगा। 1 गिलास मैंने पहले डाला था, बिस्मिल्लाह, 1 गिलास अब डाल दिया। देखिए, अभी इसको हम ऊपर ढक्कन दे देते हैं ताकि अच्छी तरीके से चावल भी पकें, उसी में चिकन जो थोड़ा सी कसर रह गई वो भी पक जाएगा। जी पानी माशाल्लाह अभी खुशक हो गया है। अब इसको हम दम लगाते हैं, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखें जी, ये मैंने तवा नीचे रख के और ये ऐसे पोनों पर रख के
उसके ऊपर ढक्कन दे दिया, ये दमों पे रखा है। थोड़ी देर बाद आपको दिखाती हूँ।